हेलो स्टूडेंट्स, चैप्टर डज इट लुक द सेम। ओके, इन दिस चैप्टर प्रीवियस पीरियड ऑलरेडी यू नो अबाउट सिमेट्रिकल शेप। ओके, आई एम अगेन हियर गिविंग द डेफिनेशन ऑफ सिमेट्रिकल शेप। यू कैन राइट दिस इन योर कॉपी। So symmetrical shape, as you know, every shape can be divided in many parts. Okay, but if any shape can be divided in two equal parts and the other part is mirror half, if the second part is mirror half of first half, then this picture is called symmetrical shape. Okay, for example, if I have this type of shape, okay, and here is a circle, then it cannot be a symmetrical shape, because if we cut this given line, then both parts are different. Okay, we cannot see one part in the mirror. हमको जैसा ये सेकेंड पार्ट है वैसा ही मिरर में दिखाई नहीं देगा। सो दिस शेप इज नॉट सिमेट्रिकल। क्लियर? सो देर आर टू टाइप्स ऑफ शेप्स एंड दैट इज सिमेट्रिकल एंड नॉन सिमेट्रिकल। इफ अ शेप कैन बी डिवाइडेड इनटू टू इक्वल पार्ट्स आर दिस पार्ट्स आल्सो वी से मिरर हाफ्स, बोथ पार्ट इज मिरर हाफ। ओके, इफ अ शेप कैन बी डिवाइडेड इनटू टू इक्वल पार्ट्स आर मिरर हाफ्स, इट इज कॉल्ड सिमेट्रिकल शेप। एंड इफ इट कैन नॉट बी डिवाइडेड, देन दिस शेप इज कॉल्ड नॉन सिमेट्रिकल शेप। ओके, सो दिस आर टू टाइप्स ऑफ शेप। द लाइन which divides it is called a line of symmetry. For example, if this is a circle, okay, it is a circle, and there may be a line by which we can divide this into two equal parts. Suppose this is the line, okay, and through this line we can cut the circle into two equal parts and both are mirror half. So each part will be mirror half, है ना? And this blue line is called line of symmetry. Clear? Okay. Now there are a lot of types of symmetry, and today in this class we will know about rotational symmetry. So in today's period we will learn about rotational symmetry. Okay, there are different types of symmetry, as you already know, शायद आप लोगों को पता भी होगा, like reflection symmetry, and also there is translational symmetry, rotational symmetry, glide symmetry. So there are different types of symmetry, but in this class we will learn about rotational symmetry. Okay, so let's see what is rotational symmetry. Look at this watch, this two clock. What you observe, you can see that in the first clock the hand is moving in this direction, in your right hand side. Okay, but in the other the hands are moving in opposite direction of first one. Okay, in both the clock the hands are moving in opposite direction. So the first, you know, this is the normal rotation of any clock hand, hai na? Isme jis tarah se ye hand ghum rahi hai, this is the normal. जब हमारे घर में वॉच होते हैं, घड़ी होती हैं, उसमें नॉर्मली कोई भी हैंड इसी
दिशा में राउंड करती है, ऐसी तरह से घूमती है। सो दिस इज कॉल्ड क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ओके, इफ एनी ऑब्जेक्ट इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन देन इट इज कॉल्ड क्लॉकवाइज। बट इन द सेकेंड पिक्चर द हैंड्स आर मूविंग इन अपोजिट डायरेक्शन। ओके, इन दिस पिक्चर हैंड्स आर मूविंग इन अपोजिट डायरेक्शन, सो दिस मूविंग इज कॉल्ड एंटी क्लॉकवाइज। ओके, द फर्स्ट वन इज क्लॉकवाइज फेयर एनी ऑब्जेक्ट इज रोटेटिंग इन द दिस वे, बट इफ ऑब्जेक्ट इज रोटेटिंग इन द टूवर्ड्स योर लेफ्ट हैंड साइड देन दिस इज एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन। ओके, नाउ लुक एट हियर आर टू पैटर्न्स ऑफ एरो। फर्स्ट वन इज ब्लैक एरोज, सेकेंड वन रेड एरोज। व्हाट डिफरेंस यू कैन सी इन दिस टू पैटर्न, ऑब्जर्व एंड टेल द फर्स्ट पैटर्न एंड सेकेंड पैटर्न। लुक एट इन दिस फर्स्ट पैटर्न द एरो इज क्लास द एरो इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन। At first picture, the arrow is towards upper side. Then the second picture, the arrow is to its right side. Again it is moving in this direction and the arrow is now downward. Now next, again it is moving to this direction. Now the arrow is facing to our left hand side. And again, and last, in fourth position, it is already as it is in फर्स्ट पोजीशन। तो इसको अपने जिस तरह से ये राउंड कर रही है, इस तरह से ये अपने पहले वाले पोजीशन में आ गई है ना। तो ये जो मूविंग है, दिस मूविंग इज क्लॉकवाइज, दिस मूविंग इज क्लॉकवाइज। बट इन द सेकेंड पिक्चर द एरो इज मूविंग टू अवर लेफ्ट हैंड साइड, दिस इज इन अपवर्ड डायरेक्शन। बट इन द सेकेंड पिक्चर इट इज टू अवर लेफ्ट हैंड साइड। थर्ड, अगेन इट मूव्स टू अवर लेफ्ट हैंड साइड एंड नाउ इट इज इन डाउनवर्ड डायरेक्शन, नीचे की ओर है ना। देन इट इज टू अवर राइट हैंड साइड डायरेक्शन। नाउ इन द फोर्थ पिक्चर इट इज एज इन फर्स्ट डायरेक्शन। ठीक है, तो पहले इस पिक्चर में जो रोटेशन हो रही है इस एरो की, वो हमारे राइट हैंड साइड की ओर है। सो दिस इज क्लॉकवाइज डायरेक्शन। बट इन दिस रेड एरो पैटर्न द एरो इज रोटेटिंग टू आवर लेफ्ट हैंड साइड एंड दिस इज एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, ये दो प्रकार के टर्न होते हैं अभी के। फर्स्ट वन इज क्लॉकवाइज, सेकेंड वन इज एंटी क्लॉकवाइज। लुक एट द पैटर्न ऑफ दिस ट्राइंगल्स, ग्रीन ट्राइंगल्स एंड रेड ट्राइंगल्स। इन द ग्रीन ट्राइंगल्स लुक एट दिस पार्ट, दिस वन। इन द सेकेंड पिक्चर सॉरी इन द फर्स्ट पिक्चर इट इज इट्स डायरेक्शन इज टुवर्ड्स डाउनवर्ड। But in the second picture, it is facing to our right hand side. Third picture, it is facing upward. In the fourth picture, again it is facing to our left hand side. Okay? And in the fourth picture, it is as in the first picture. So, in which direction it is moving? It is moving anti-clockwise. घड़ी की उल्टी दिशा में इसमें टर्न हो रहा है। सो एट दिस टाइम दिस इज एंटी क्लॉकवाइज। ओके, इन दिस पिक्चर एंड द सेकेंड वन यू ऑलरेडी से दिस इज डाउनवर्ड डायरेक्शन। देन आफ्टर टेकिंग अ स्मॉल टर्न इट इज फेसिंग अवर लेफ्ट हैंड साइड। देन इन द नेक्स्ट पिक्चर इट इज फेसिंग अवर अपवर्ड साइड।
again it is facing to our right side, and in the fourth turn it is looking as it is in the first picture. So this moving is this turn is clockwise turn, and turn in this green triangle is anti-clockwise. ठीक है, लुक एट दिस सर्कल. अभी तक हमने जितना भी देखा, हमने देखा कि जो भी मूविंग हो रही है वो किस में हो रही है, एक सर्कल में, है ना. जैसे ये एक एरो है, जब ये टर्न लेती है यहां से आ जाती है यहां पे, और इसका डायरेक्शन हो गया इस साइड में, फिर से यहां से टर्न लेती है यहां आ जाती है ना, यहां से टर्न लेके अब ये हो गया, अगेन इट इज मूविंग लाइक दिस, यहां आ गया, फिर फोर्थ पोजीशन में अपने पहले वाले पोजीशन में आ गया. तो यहां पे आप देख सकते हैं, दिस इज द फर्स्ट टर्न, देन सेकेंड टर्न, थर्ड टर्न एंड फोर्थ टर्न, चार बार टर्न लेके ये अपने पहले दिशा में आ जाती है. जैसे आपको बोला गया टर्न राइट, टर्न राइट, सो इन द फोर टाइम्स टर्न राइट यू विल लुक व्हेन इन व्हिच डायरेक्शन, इन व्हिच यू आर लुकिंग इन द फर्स्ट टाइम, है ना. आपको चार बार जैसे ही टर्न राइट बोला जाएगा, आप चौथे बार में पहले की तरह सामने की ओर देखने लगोगे. तो आप यहां पे देख सकते हैं, जो भी टर्न हो रही है दैट इज इन सर्कुलर शेप, दैट इज इन सर्कुलर शेप. ओके, तो ये जितने भी डायरेक्शन होते हैं, एंड वी नो दैट द मेजरमेंट ऑफ एन एंगल इज 360 डिग्री, 360 डिग्री. तो इसलिए हम सारे टर्न को इन डिग्रीज पे अलग अलग बोल सकते हैं. जैसे 90 डिग्री टर्न, 180 डिग्री टर्न, इस तरह से अलग अलग टर्न लेते हैं कोई भी शेप. ठीक है, ये कब यूज किए जाते हैं, जब हम कोई पैटर्न बना रहे हैं. ठीक है, जैसे ये हमारा हो गया ट्राइंगल, अब इसमें ऐसे राउंड लेके एक और शेप बना दिए, है ना, फिर इस तरह से शेप बना दिए, तो ये क्या हो रही है, एक पैटर्न में ये टर्निंग लेकर अपना एक टर्निंग लेकर एक पैटर्न बन रही है. तो इस तरह से हम शेप को टर्न देकर एक पैटर्न बना सकते हैं. एज इट इज अ सर्कल एंड दिस सर्कल इज डिवाइडेड इन फोर इक्वल पार्ट्स, सो फॉर एवरी पार्ट्स वी कैन राइट द फ्रैक्शन 1/4. सो इफ एनी शेप इज मूविंग फ्रॉम दिस प्लेस टू दिस प्लेस, सो इट इज जस्ट टर्निंग इन अ एंगल ऑफ 90 डिग्री, करेक्ट. यदि किसी एंगल्स का इधर पोजिशन है इस तरह से, और ये अपने पोजिशन को चेंज करके इस पोजिशन में आ जाता है, तो ये 90 डिग्री टर्न ले रहा है. फिर से इसी दिशा में यदि टर्न करता है तो इसका पोजिशन हो जाएगा ये, अगेन इट टेक अ एंगल ऑफ 90 डिग्री, है ना. तो इस तरह से 90 फोर टाइम्स, जब ये 90 हो जाएगी तो टोटल कितना इसने टर्न ले लिया, कितने डिग्री का, 360 डिग्री. ओके, अगेन इफ दिस ऑब्जेक्ट इज मूविंग लाइक दिस आइदर इन दिस साइड और इन दिस साइड, ओके, इट इज टेकिंग टोटल फोर टाइम्स टर्न टू गेट इट्स फर्स्ट पोजिशन. इसको अपने फर्स्ट पोजीशन में आने के लिए इस तरह से चार बार टर्न लेना पड़ रहा है, 1, then 2, then 3 and 4. इसलिए हर एक टर्न को 1/4 टर्न भी कहा जाता है. तो इस तरह से हम कह सकते हैं 1/4 टर्न मीन्स 90 डिग्री टर्न. ठीक है, 1/4 टर्न मीन्स 90 डिग्री टर्न. Let's see with an example. Look at here in this first picture, this yellow arrow is facing towards upward direction, but in the second it is facing to our right hand side, so already we can say it is moving in clockwise direction.
it is moving in clockwise direction. But in the second picture, this red arrow is moving in opposite direction, in anti-clockwise direction. But both have taken the same 90 degree turn, and also it has taken 90 degree turn. Only their direction is different, but angle is same. In the first picture, the yellow arrow is moving 90 degree anti-clockwise, but in the second picture, red arrow is moving 90 degree anti-clockwise. ठीक है, इस तरह से 90 डिग्री के या 1/4 टर्न के दो पार्ट हो गए. 1/4 टर्न क्लॉकवाइज एंड 1/4 टर्न एंटी क्लॉकवाइज. ठीक है, इस तरह से दो टर्न इसमें हो सकते हैं. सो द फर्स्ट पिक्चर इज कॉल्ड 1/4 टर्न क्लॉकवाइज एंड सेकेंड पिक्चर इज कॉल्ड 1/4 टर्न एंटी क्लॉकवाइज. ठीक है, नाउ अगेन लुक एट हियर इन दिस टू पिक्चर. अगेन इन द फर्स्ट पिक्चर द येलो एरो इज फेसिंग टुवर्ड्स अपवर्ड डायरेक्शन, बट इन द सेकेंड इट इज फेसिंग, दिस येलो एरो इज फेसिंग डाउनवर्ड्स. नाउ फॉर दिस रेड एरो ऑल्सो इन द फर्स्ट पिक्चर इट इज फेसिंग अपवर्ड, बट इन द सेकेंड इट इज फेसिंग डाउनवर्ड. So in the both pictures, the first figure is facing upward and second picture is facing downward. It means both have taken a 180 degree turn. And this turn either may be from clockwise direction or may be from anti-clockwise direction. जैसे हम एक example लेते हैं. These are the three places. Okay, place A, B and C, and here are two person, Pintu and Chintu, and both want to reach at the place C. So they have two way, correct? They have two way to reach the place C. First one is directly from A to C, and second direction is from A to B, then B to C. In the both direction, they are reaching at same place, that is C. चाहे चिंटू को या पिंटू को, दोनों को कहाँ जाना है? C में. तो वो किसी भी direction से जा सकते हैं. चाहे वो A से direct C में जाएं, या A से पहले B में, फिर C में पहुँचें. पहुँच तो दोनों एक ही जगह रहे. तो just like that, here also yellow arrow and red arrow are moving in the same angle 180 degree and facing towards downwards. दोनों में ही ये जो येलो एरो है और रेड एरो है, ये बराबर एंगल से टर्न ले रहे हैं और इनका डायरेक्शन डाउनवर्ड हो जा रहा है ना. अब फिर से जैसे ही इनको और 180 डिग्री का टर्न दिया जाएगा, दे विल जस्ट लाइक द फर्स्ट पिक्चर. दोनों ही कंडीशंस में और एक टर्न लेने पर दोनों अपने प्रारंभिक स्थिति में आ जाएंगे. तो ये वाली जो टर्न है, इट इज कॉल्ड 180 डिग्री टर्न, और इट इज आल्सो सेड 1/2 टर्न. सो इन दिस क्लास फिफ्थ वी विल लर्न दिस टू टाइप ऑफ टर्न. वन इज 180 डिग्री और 1/2 टर्न, एंड सेकेंड वन इज 90 डिग्री टर्न और 1/4 टर्न. ओके, सो लेट्स सी व्हाट दिस टाइप ऑफ रोटेशन इज कॉल्ड. बोथ रोटेशन इज कॉल्ड हाफ टर्न. ओके, बिकॉज इन टू टर्न दे आर फेसिंग ए एज इन द फर्स्ट पिक्चर. मतलब दो बार टर्न लेकर ये अपने प्रारंभिक स्थिति में आ जा रहे हैं, इसीलिए इसको हाफ टर्न या 1/2 टर्न भी कहा जा सकता है. नाउ here are something. 1/4 turn means 90 degree turn, both are same. In the question both may be asked,
मतलब क्वेश्चन में दोनों में से कोई वर्ड भी बोला जा सकता है। आपको बोलेगा एक एरो दे देंगे एंड यू विल बी आस्क्ड टेक 290 डिग्री टर्न, या फिर ये भी बोला जा सकता है टेक 2 1/4 टर्न, मतलब आपको दो बार क्या करना है 1/4 टर्न लेना है इस एरो को। तो इस तरह से दोनों में से कोई भी कहा जा सकता है, ठीक है। एंड सेकेंड इज 1/2 टर्न, दैट इज 180 डिग्री, ठीक है। फर्स्ट वन इज 1/4 टर्न आर 90 डिग्री टर्न, एंड सेकेंड इज 1/2 टर्न आर 180 डिग्री टर्न। अगेन दीज आर डिवाइडेड इन टू पार्ट्स, 90 डिग्री टर्न आइदर दैट मे बी क्लॉक वाइज आर दैट मे बी ऑल्सो एंटी क्लॉक वाइज। जैसे इस एरो को हम यदि टर्न दे के राइट हैंड साइड तरफ कर लेते हैं, है ना, यदि हम इस एरो को राउंड करके इस तरह से राइट हैंड साइड कर लिए तो ये हो जाएगा क्लॉकवाइज 90 डिग्री टर्न। बट इफ दिस एरो फेस लाइक दिस, इस एरो का फेस इस तरह से हो गया, एरो डायरेक्शन लेफ्ट हैंड साइड तरफ, तब ये 90 डिग्री टर्न कहलाएगा, बट इट इज 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। इस तरह से ये दो प्रकार के टर्न अगेन हम कर सकते हैं। नाउ ऑब्जर्व दिस पिक्चर, द शेप एल इज वेदर मूविंग इन क्लॉकवाइज आर एंटी क्लॉकवाइज। यस, दिस इज मूविंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, है ना। ये इस तरह से टर्न लिया, ये वाली साइड यहां पर आ गई, ये जो फर्स्ट वाली साइड है यहां पे आ गई, और ये वाली जो है वो नीचे तरफ उसका फेस हो गया। अगेन इट टेक अनदर 1/2 टर्न एंड इट विल लुक लाइक दिस, ओके। नेक्स्ट लुक एट दिस स्क्वायर, इन हिज टर्न दिस स्क्वायर इज मूविंग, एट फर्स्ट यू कैन यू विल से दैट देयर इज नॉट एनी मूव, बट वी से व्हेन वी मूव एनी स्क्वायर आइदर इन 1/2 टर्न क्लॉकवाइज आर 1/2 टर्न एंटी क्लॉकवाइज, इन बोथ वे, इन बोथ टर्न इट विल लुक एज इट इज, देयर विल नॉट बी एनी चेंज। जैसे यदि हम इसको क्वेश्चन फिगर माने और इसको यदि हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन और इसको एंटी क्लॉकवाइज, है ना, तो दोनों ही स्थिति में इसका शेप एक जैसे रहेगा, देयर विल नॉट बी एनी चेंज। एंड दिस टाइप ऑफ रोटेशन इज कॉल्ड रोटेशनल सिमेट्री, बिकॉज इन दिस रोटेशनल द शेप ऑफ एनी फिगर रिमेन सेम, ओके। बट इफ देयर इज एनी रेक्टेंगल, ये मान लीजिए कोई रेक्टेंगल है, एंड इफ वी गिव देम 1/4 टर्न क्लॉकवाइज, तो ये कैसे दिखेगा, लाइक दिस। एंड इफ दैट विल बी 1/4 टर्न एंटी क्लॉकवाइज, ऑल्सो इट विल लुक लाइक 1/2 टर्न क्लॉकवाइज, बट इट इज डिफरेंस फ्रॉम इट्स फर्स्ट पिक्चर, 1/4 क्लॉकवाइज में और 1/4 एंटी क्लॉकवाइज में, दोनों ही स्थिति में इनका शेप एक बराबर है इस रेक्टेंगल का, लेकिन दोनों ही अपने प्रारंभिक शेप से अलग शेप में है, है ना, प्रारंभिक से अलग में है, तो इसलिए यहां पर रोटेशनल सिमेट्री नहीं होगा, ओके। तो ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही। तो आपने इसमें रोटेशनल सिमेट्री समझ गए होंगे, फोर टाइप्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिमेट्री आर टर्न, जैसे 1/4 टर्न क्लॉकवाइज, 1/4 टर्न एंटी क्लॉकवाइज एंड 1/2 टर्न, ये तीनों टाइप के टर्न्स आप लोग अच्छी तरह से समझ गए हैं, ओके। थैंक यू, फिर।